क्या आपको भी गले में खराश रहती है और खांसी के साथ कफ आता है तो यह 3 चीज़ लेनी है आपको। आपको क्या करना है, 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद और 2 काली मिर्च का पाउडर मिलाकर ये चाटना है और उसके 10 मिनट बाद गर्म पानी पीना है और ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करना, बस ठंडी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो यह समस्या आपकी धीरे-धीरे सही हो जाएगी। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे संपूर्ण आरोग्य सेवा आश्रम के दिए गए नंबर पर संपर्क करें।